الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانه فاذا قراناه فاتبع قرانه ثم ان علينا بيانه صدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم والقران جو غذا بھی ہے دوا بھی ہے شفا بھی ہے وہ قرآن جو غذا بھی ہے دوا بھی ہے شفا بھی ہے اسی سے ہوتی ہیں سب تہ منازل ہائے عرفانی حضرت صدر جلسہ معزز اور محترم علماء کرام محترم بزرگوں اور دوستو نوجوانان ملت اور عزیز طلباء یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم سب کے اس ادارہ کیا نام ہے ادارہ مرکز المعارف کے اس عظیم الشان اجلاس میں شریک ہونے کا موقع نصیب فرمایا. ماشاءاللہ یہ جلسہ کل ہی سے چل رہا ہے اور یہاں کے بچوں نے بہترین نظمیں نعتیں تقریریں اردو میں عربی میں انگریزی میں پیش کی اور اپنی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ فرمایا اور مدرسے کی کارکردگی کا بہترین نمونہ آپ کے سامنے آیا. مدرسہ ابھی بالکل نیا ہے, 3 سال مدرسے کو ہوئے ہیں اور 3 سال میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مدرسے سے بہت کام لیا. اللہ تعالیٰ مولانا نصیر الدین صاحب, نصیر الدین صاحب میرے دورے کے استاد بھی شیخ نصیر صاحب تھے اور اللہ تعالیٰ نے مولانا کا بھی نام نصیر رکھا ہے. ماشاءاللہ نصیر نام میں بڑی برکت ہوتی ہے. جن سے میں نے بخاری پڑھی تھی ان کا بھی نام نصیر ہے اور جن کے مدرسے کے جلسے میں آیا ہوں ان کا بھی نام مولانا نصیر ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ان کا معاون اور نصیر بنے اور اللہ تعالیٰ ہر طرح سے ان کی مدد کرے اور ان کی خدمات کو قبول فرمائے. یہ نوجوان متحرک عالم ہے اور ماشاءاللہ متحرک ہونے کی برکت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مدرسے کو خوب کامیاب اور 3 سال میں یہی سے بچوں میں شروع کر کے الفلال سے اور پورا قرآن 3 سال میں حاصل ہو گئے 5 بچے جن کی ابھی آپ کے سامنے دستر پگڑی بندھی ہے. اور جلسے کی خصوصیات میں سے یہ بھی ہے کہ فخر راجستھان حضرت مولانا امین صاحب اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت نصیب فرمائے, وہ تشریف فرمائے اس پیرانہ ساری کے باوجود اتنا لمبا سفر کر کے. میں تو کہتا ہوں کہ مولانا امین صاحب آگے, قاری امین صاحب آگے تو پورا راجستھان آگے. اللہ تبارک تعالیٰ ان بزرگوں کی آمد کو قبول فرمائے. اور میں سوچتا ہوں تقریر کہاں سے شروع کروں, جو بچے حافظ ہیں ان کا تذکرہ کروں یا 3 بچے جو مسابقے میں انعام لائے ہیں اس مدرسے کے, اس میں ایک بچہ تفسیر قرآن میں بھی انعام لایا مقبول کیا. ماشاء اللہ ابھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور تفسیر میں اسی بنا پر مجھے یہ آیت یاد آ گئی جس آیت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حافظ ہونے کا بھی اللہ نے تذکرہ کیا ہے اور حضور کے قاری ہونے کا بھی تذکرہ کیا ہے اور حضور کے مفسر ہونے کا بھی تذکرہ کیا ہے اس آیت کے اندر. چنانچہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم کی آیتیں اترتی تھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عشق تھا, اتنا اتنی محبت تھی, اتنا شوق تھا قرآن کریم کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آیتیں اتر رہی ہوتی ہیں, مفسرین لکھتے ہیں, محدثین نے حدیثوں میں اس کا تذکرہ کیا بیان کیا ہے کہ حضور پر بہت زیادہ بوجھ ہوتا تھا, بہت پریشانی ہوتی تھی, سخت سردی کے عالم میں حضور پسینہ پسینہ ہو جاتے تھے وحی الہی کے بوجھ سے, قرآن کے بوجھ سے. اور کیوں نہ ہو, اللہ نے خود قرآن میں فرمایا ہے اس قرآن کو اگر ہم پہاڑ پر نازل کر دیں تو لرائیتہ خاشیم متصدیم من خشیت اللہ, تو تم دیکھو گے کہ پہاڑ ڈر رہا ہے, پھٹ رہا ہے, اللہ کے خوف سے جھک رہا ہے, پہاڑ ریدے ریدے ہو رہا ہے.
जब पहाड़ की ये कैफियत है तो दोस्तों इंसान तो इंसान ही है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना बोझ होता था, एक सहाबी कहते हैं मेरी रान पर सर रखकर सोए हुए थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान की आयतें उतरनी शुरू हुई तो मेरी रान पर इतना बोझ हुआ, इतना बोझ हुआ रखता था कि मेरी रान फट जाए। इसी तरह से हुजूर की मजबूत तरीन ऊंटनी जिसका मदीने में कोई ऊंट और कोई ऊंटनी मुकाबला ही नहीं कर सकती थी, फसवा की ऊंटनी जिस पर खड़े होकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा में तकरीर की थी और ऐसी तकरीर की थी ये दुनिया जब से बनी है और जब तक रहेगी उससे बेहतर कोई तकरीर हुई नहीं है। जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी इंसानियत के लिए जितनी अहम चीजें थी उस एक तकरीर में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। वो तकरीर क्या थी? वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजजा था। चुनांचे 100,000 का मजमा था और बिला माइक के बिला लाउड स्पीकर के जो है उसमें जमाने के था ही नहीं, ऊंटनी पर बैठ कर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया था और कहते हैं 100,000 का मजमा था, जितना नजदीक वाला सुनता था उतना ही दूर वाला सुनता था। ये मौजदा मौजदा था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो दोस्तों मजबूत ऊंटनी कसवा उस पर हुजूर बैठे होते थे और जो है जब कुरान उतरता था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो वो ऊंटनी की मजबूत तरीन ऊंटनी थी बैठ जाते थे, इतना बोझ होता था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन इस बोझ के बावजूद कुरान याद करने का शौक हमारे नबी को इतना है कि जबान हिलाते थे, रटते थे, रटते थे ताकि कोई लफ्ज भूल न जाए, कोई जुमला ध्यान से निकल न जाए, खूब रटते थे। दोस्तों अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुतमईन कर दिया, अरे महबूब सारी दुनिया कुरान रटेगी जब याद होगा, लेकिन आपकी खसूसियत है, मेरी तरफ से आपको इनाम है कि आपको बेरटे कुरान याद हो जाए, आपको रटने की जरूरत नहीं होगी। दोस्तों याद रखिए कोई आदमी ऐसा नहीं है जो रटे बगैर कुरान याद, मुताले से याद ही नहीं हो सकता, रटना पड़ेगा कुरान को और जितना जोर से पढ़ेगा उतना ही जल्दी याद होगा। हमारे हाफिज रहमतुल्लाह साहब, हाफिज रहमतुल्लाह नाम भी था, अल्लाह ताला उनकी कब्र को रहमतों से भर दे, वो जब हम बचपन में पढ़ते थे तो कोई लड़का कर धीरे धीरे पढ़ता था तो कहते जोर जोर से पढ़ जोर जोर से पढ़ और जो है खुद ही हिलते भी थे और इतना हिलते थे इतना हिलते थे कि एक साहब थे तो 3 किस्तों में हिलते थे और जो है खूब रटते थे और पीछे का कपड़ा मुड़ जाता था रटते हटते तो हिलते हिलते। दोस्तों लेकिन हुजूर के वस्ता अल्लाह ताला फरमाते ला तफर्रिक बिही लिसान कर, ऐ नबी आप अपनी जबान को हरकत में मत डालिए, आप मत हिलाइए, आप मत रटिए, आपको रटने की कोई जरूरत नहीं है, मुझे मालूम है कि आपको कुरान का बड़ा शौक है और चाहते हैं कि कोई आयत भूले ना, सारा कुरान जो जिब्रील के वास्ते से आ रहा है वो आपको याद हो जाए। तो सुनिए उसके लिए आपको कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं, ला तो हर दिन भी निशान है, आप अपनी जबान को मत हिलाए, इतना लेना जमा हुआ कुरान, अल्लाह फरमाते बेशक मेरे जिम्मे हमारे जिम्मे है जमा हुआ कुरान आपके सीने में याद करा देना, कुरान आपके सीने में डाल देना। दोस्तों हमारे सीने में कान के वास्ते से कुरान जाता है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में बराह रास कुरान अल्लाह ताला ने डाल दिया। فإنه نزله على قلبك, अल्लाह खुद फरमाते हैं कुरान को अल्लाह ने आपके सीने में नाजिल कर दिया। तो दोस्तों मुझे ये कहना है कि जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान का इतना शौक तो हर मुसलमान को शौक होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? देखिए इतना शौक है कि इस मुशक्कत के बावजूद भी, इस परेशानी के बावजूद भी, पसीने पसीने हो रहे हैं, बोझ बढ़ रहा है आयात इलाही का, इसके बावजूद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान रट रहे हैं। वो लोग कहाँ हैं जो कहते हैं कुरान रटने से कोई फायदा नहीं है? हम कहते हैं तुम्हारा ही कोई दुनिया में फायदा नहीं है, तुम बेफायदा हो दुनिया में, कुरान रटने का फायदा करना होता तो हुजूर क्यों रटते कुरान रटने? हुजूर रट रहे हैं कुरान, बाद में कहते हैं तोते की तरह पढ़ने से क्या फायदा? हम कहते हैं न तुम तोते की तरह पढ़ रहे हो और न किसी इंसान की तरह समझ रहे हो, मतलब तुम बिल्कुल हमारे ही खत्म हो, तुम्हारा कोई वजूद ही नहीं है। कुरान पढ़ना अपनी जगह पर, कुरान समझना अपनी जगह पर, कुरान पर अमल करना अपनी जगह पर, ये तीनों चीजें जरूरी है।
जो पढ़ेगा नहीं वो समझेगा कैसे, जो समझेगा नहीं वो अमल कैसे करेगा। बहरा अल्लाह ताला फरमाते हैं हमारी जिम्मे है आपके सीने में कुरान डाल देना। और दोस्तों इस कायनात के सबसे पहले हाफिज कुरान के और सबसे बड़े हाफिज जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब जो बच्चा कुरान का हाफिज होता है वो मिल जाता है, वो मुंसलिक हो जाता है, वो वाबस्ता हो जाता है, वो मुत्तहिद हो जाता है जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। हमारे बेटे की इससे बढ़कर शादी क्या हो सकती है कि हम गाँव के रहने वाले, देहात के रहने वाले, और हमारा बेटा जानशीन बन गया जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी ने तफसीर अजीजी में लिखा है कि जो हाफिज होता है वो कुरान के पढ़ने में हुजूर का जानशीन बन जाता है, जो कारी होता है वो कुरान की तर्तील में हुजूर का जानशीन बनता है, और जो मुफस्सिर होता है वो कुरान के मानी और मतलब के समझने में जानशीन बनता है जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मैं मुसलमानों आपसे पूछता हूँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर, हुजूर के जानशीन से बढ़कर दुनिया में कोई इंसान हो सकता है? हुजूर का जानशीन किसी और का नहीं, रसूल पाक का। माल और दौलत हो या ना हो, माल और दौलत हो या ना हो, एक ओहदा और इक्तदार हो या ना हो, दुनिया का सामान हो या ना हो, इससे बढ़कर कोई दौलत नहीं है कि हमारा बेटा वाबस्ता हो जाए, मुंसलिक हो जाए, मुशाबे हो जाए, मिल जाए जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इसलिए हाफिजों का बहुत बड़ा रुतबा है, हाफिजों की बहुत बड़ी शान है। हदीस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसका बेटा हाफिज हो जाता है, कुरान याद कर लेता है, हाफिज की शान देखो, अल्लाह ताला उसको मैदान महशर में अपने सामने खड़ा करेंगे, अल्लाह के सामने हदीस बैठती है, अल्लाह के सामने खड़ा होगा। दोस्तों कहते हैं सबसे बड़ी नेमत अल्लाह का दीदार है, जन्नत से भी बढ़कर नेमत अल्लाह का दीदार है। चुनांचे अल्लाह ताला जन्नतियों से कहेंगे जन्नती क्या तुमको मैं मजीद नेमत दूं, जन्नतियों से कहेंगे मजीद नेमत दूं, तो जन्नती कहेंगे अल्लाह आपने हमारा चेहरा रोशन कर दिया, चेहरा सफेद कर दिया और जन्नत की नेमतों से मालामाल कर दिया, इससे बड़ी नेमत अब क्या हो सकती है। फिर अल्लाह तबारक ताला अपना दीदार नसीब फरमाएंगे, तजल्ली फरमाएंगे, और हम उन्हीं आंखों से जो अल्लाह मैदान महशर में हमको देंगे हम अल्लाह ताला का दीदार करेंगे। दोस्तों इससे बढ़कर कोई दौलत नहीं, और लोग तो झलक देखेंगे, और यह हाफिज़े कुरान अल्लाह के सामने खड़ा कर दिया जाएगा। बताओ जब अल्लाह के सामने खड़ा होगा तो अल्लाह तो देख रहेगा कि नहीं देखेगा। और दूसरी बात मैं बता दूं, हदीस में फरमाया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि उस हाफिज के वालिद को भी अल्लाह ताला खड़े करेंगे। अभी पगड़ी बंध रही थी तो हाफिज लोग खड़े थे, पीछे अब्बा भी आके खड़े हुए थे कि नहीं खड़े हुए थे। तो इसी तरह से अल्लाह ताला हाफिज के वालिद को बुलाएगा और हाफिज कुरान से कहेगा अल्लाह ताला पढ़ो। दोस्तों किसके सामने पढ़ रहा है बोलिए, अल्लाह के सामने। कितनी बड़ी कहते हैं एक इतना बड़ा रुतबा है, इतना बड़ा रुतबा है कि सारे रुतबे इस रुतबे को कुर्बान, इससे बड़ा कोई रुतबा नहीं हो सकता। चुनांचे अल्लाह ताला कहेंगे पढ़ो, और ये हाफिज लोग भी जो किसी के सामने चूकते नहीं अल्लाह के सामने भी पढ़ेंगे, जो है इनको पढ़ने में बड़ा मजा आता है। चुनांचे हमारे जोधपुर में जब हम यहीं तो पढ़ते थे तो एक हाफिज रेल थे, बहुत तेज पढ़ते थे, उनके शागिर्द थे हाफिज इंजन, वो भी बहुत तेज पढ़ते थे। तुम्हारा ये थर थर कर अल्लाह के सामने पढ़ेगा, और बेटा एक हदीस है, बेटा एक आयत पढ़ेगा और बाप का एक दर्जा बढ़ेगा, बेटा पढ़ता जाएगा बाप का दर्जा बढ़ता चला जाएगा। हमारे दामन देवबंद के साबिक शेख हदीस, हमारे उस्ताद मोहतरम हजरत मुफ्ती सईद साहब अल्लाह उनके कब्र को नूर से भरते, वो इस हदीस को सुनाकर बतौर लतीफा फरमाते थे, डंडा खाया बेटे ने और दर्जा बढ़ना बाप का, डंडा खाया बेटे ने और दर्जा बढ़ना किसका, बाप का। क्यों? ये जो हाफिज होते हैं देखा ना, छोटे छोटे बच्चे आसानी से नहीं हो जाते, हाफिज साहब इनकी अच्छी तरह मरम्मत भी करते हैं, सुबह सुबह फजर से पहले ही उठ जाते हैं, एक घंटा पहले उठ जाते हैं, दो घंटा पहले उठ जाते हैं फजर की नमाज से, और उस्ताद साहब भी आकर तकिए पर बड़े जलाल के साथ बैठ जाते हैं, और फजर से पहले लड़का जाता है सबक सुनाने, और जहां भूलता है तो थप्पड़ों का नाश्ता देते हैं। तो उसी की तरफ मुफ्ती साहब ने इशारा किया, डंडा खाया बेटे ने और दर्जा बढ़ रहा बाप का,
दोस्तों बाप का दर्जा क्यों बढ़ रहा? बाप ने कुर्बानी दी है, बाप ने उसको इंग्लिश मीडियम में नहीं भेजा, बाप ने उसको सऊदी अरब कमाने के लिए नहीं भेजा, बाप ने उसको फैक्ट्रियों में कारखानों में नौकर नहीं रखा, बाप ने उसको सड़कों और गलियों पर आवारा घूमने के लिए नहीं छोड़ दिया, बल्कि बाप ने उसको मदरसा मरकजुल मारिफ में लाकर दाखिल कर दिया। बाप ने कुर्बानी दी, आज इस कुर्बानी के फल पाने को अल्लाह ताला हम सबको इस फल से सारे मुसलमानों को साथ प्राप्त करवाए। अगर हम बड़े हो गए हाकिम नहीं होते, अपने बेटे को करा दो हाकिम, बेटा भी बड़ा हो गया पोते को करा दो, तय कर लो कि इंशाल्लाह हमारे खानदान में हाकिम जरूर होगा। और याद रखो इससे बढ़कर इस दुनिया में कोई दौलत नहीं है। और ये भी याद रखो दीन की दौलत तो है ही है, दुनिया की भी दौलत इससे बढ़कर कोई नहीं है। आज मैंने हाफिजों और आलिमों को देखा है कि माशाल्लाह दुनिया में भी सबसे शानदार रहते हैं, कब्र में तो रहेगी बड़ी शान के साथ, मैदान माशाल्लाह की बहार होगी। दोस्तों दुनिया में बड़ी शान के साथ आज आलिमों और हाफिजों को अल्लाह देता है, किसी को नसीब रहे। अब सुबह से हम आए हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह देसी ही मुर्गा मिल रहा है, देसी ही मुर्गा मिल रहा है। और जो है अल्लाह ताला जो है आलिमों और हाफिजों को मामूली तनख्वाह के बावजूद बड़ी बरकत, बड़ी बरकत, इतनी बरकत है कि तुम उस बरकत को बाहर से समझ ही नहीं सकते हो। जब तक कि तुम अंदर ना हो, तुम खुद हाफिज ना बनो, आलिम ना बनो, तब तक इस बरकत को समझ ही नहीं सकते। मामूल डेढ़ डेढ़ लाख तनख्वाह पाने वाले, एक मेहमान आ जाता तो कहते डिस्टर्ब हो गया। और कोई मौलवी जो है तनहा खाता ही नहीं, तनहा खाता ही नहीं। और जो बहुत से लोग सोचते हैं मैं लोग जो आए हैं चले जाए तब खाएं, और मौलवी सोचता है लोग और आ जाए तब खाएं। इतना फर्क होता है, इतना फर्क होता है। और लोगों का तो यह है, एक साहब किसी किसी बारे में किसी ने पूछा कि वो तनहाई में कब मिलेंगे, तो कहा जब वो खाना खा रहे होंगे तो तनहाई में मिलेंगे। और मौलवियों का हाल ये है कि उनसे पूछा जाए मजमे में कब मिलेंगे, तो कहते हैं जब दस्तरखान लगेगा तब मजमे में मिलेंगे। पर अल्लाह तआला ने बड़ी नेमतों से नवाजा है। मैं अपनी तकरीरों में सुनाता हूँ, शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, जो दारुल देवबंद के शेखुल हदीस थे, बहुत बड़े आदमी, बहुत बड़े आदमी, साल हर साल मस्जिद नबवी में दर्श दिया है, 14 साल तक हुजूर के रोजे के सामने बैठकर हदीस पढ़ाई है, है कोई आलिम? बहुत से लोग इश्क रसूल का दावा करते हैं, मोहब्बत रसूल का दावा करते हैं, ये उलमा देवबंद जितने महबूब मोहब्बत करने वाले, जितने दीवाने हैं रसूल पाक के, जितने बड़े आशिक हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, दोस्तों इतना बड़ा आशिक ढूंढना भी मुश्किल है। ये बहरहाल मौलाना मदनी ने हुजूर के रोजे के सामने बैठकर बुखारी मुस्लिम तिब्बी नसई और हदीस की किताबें, हुजूर का कलाम हुजूर के रोजे के सामने बैठकर सुनाया। एक दिन एक तालिब इल्म जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात का मुनकिर था, हमारा अहले सुन्नत पर जमात का अकीदा है कि हुजूर रोजे अथर में जिंदा था, और सही हदीस है, हुजूर ने फरमाया मेरा उम्मती अगर दूर से दरूद भेजता है तो मुझे वो दरूद पहुंचा दिया जाता है, यहाँ राजस्थान से अगर कोई दरूद भेजता है तो फरिश्ते घूमते रहते हैं, फौरन पहुंचा देते हैं कि आपके उम्मती ने राजस्थान के फला जिले से फला गांव से आपको दरूद भेजा। और हुजूर फरमाते हैं कि जो मेरे रोजे पर अगर सलाम भेजता है मैं उसके सलाम को सुनता हूँ और जवाब देता हूँ। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को वहां पहुंचकर सलाम करने की तौफीक नसीब करे और हुजूर का जवाब मिल जाए। दोस्तों हुजूर के जवाब से बेहतर हुजूर अगर कहे ना वालेकुम अस्सलाम, तुम पर सलामती हो, इंशाअल्लाह अगर हुजूर की एक कभी सलाम का जवाब मिल गया तो इंशाअल्लाह जन्नत में जाना यकीन ही है। अगर वो सलाम मिला ईमान के साथ और सलाम के तकाज़ों पर हम बाती रहे, इंशाअल्लाह जन्नत में जरूर पहुंच कर रहेंगे। वही मौलाना हुसैन अहमद मदनी दर्श दे रहे थे, एक तालिबिन जो हुजूर की जिंदगी का मुनकिर था कि कब्र में जिंदा है, हमारे देवबंदियों का अकीदा, उलमा देवबंद का अकीदा, हुजूर बिल्कुल सही सालिम अपनी कब्र के अंदर जिंदा है, और जो है मैदान महशर में जब सूट फूका जाएगा तो पहले हुजूर उठेंगे, फिर हजरत अबू बकर उठेंगे, फिर हजरत उमर उठेंगे, फिर ये लोग वकी में जाएंगे और वकी में जितने लोग दफन हुए सब उठ जाएंगे, फिर ये लोग मक्के की तरफ बढ़ेंगे, उधर मक्के के मोहल्लात के जो लोग हैं
वो आगे बढ़ेंगे और रास्ते में सबकी मुलाकात हो जाएगी। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हम जैसे दफन हैं उसी तरह से मैदान महशर में उठेंगे और उसी तरह से जन्नत में जाएंगे। दोस्तों हुजूर जन्नत में जाएंगे और आपकी दाहिनी तरफ हजरत अबू बकर सिद्दीक होंगे और बाई तरफ हजरत उमर फारूक होंगे, जिस तरह से दफन है। बहरहाल वो तालिबी उसने इनकार किया कि मौलाना हुजूर जिंदा नहीं है कब्र में। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका अकीदा है, मैं नाम नहीं लूंगा, कुछ लोग ऐसे हैं जिनका अकीदा कि हुजूर जिंदा नहीं है। तो वो तालिबी भी उसी अकीदे का था, मौलाना के सबक में बैठा, उसने कहा हुजूर जिंदा नहीं है। मौलाना ने दलील पेश की, उसने फिर इनकार कर दिया, फिर दलील की, फिर इनकार, फिर दलील पेश की, फिर इनकार कर दिया। जब उसने इनकार की इंतहा कर दी तो मौलाना को जलाल आ गया, शेख इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद, उन्होंने कहा इस कबर वाले ने फरमाया है, इस कबर वाले ने फरमाया, इसे इशारा किया। सारे तालिबिलमों ने मुड़ कर देखा, सारे पर्दे हट गए और सब लोगों ने देखा कि हुजूर रोज़े अतहर में जिंदा है। दोस्तों ये शान है हमारे उलमाए देवबंद की, अल्लाह ताला हुजूर के इन दीवानों और इन आशिकों की हमें कदर करने की तौफीक नसीब फरमाए, इनकी मोहब्बत करने की तौफीक। इन्हीं शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी का वाकया है कि 500 रुपया तनख्वाह थी जमाने में और 50 मेहमान रोजाना खाते थे। कितने मेहमान? 50 मेहमान रोजाना खाते थे और खाना ऐसा लजीज, खाना जाहिर में तो बहुत ऊंचा नहीं था, पतला सालन और रोटी और इतनी लज्जत, इतनी लज्जत। अभी दारुल देवबंद में मुहद्दिस है मौलाना नेमतुल्लाह साहब, 95 साल की उम्र है, शेख इस्लाम के शागिर्द हैं। वो कहते हैं तालिबिल्मी के जमाने में मैंने शेख इस्लाम के दस्तरखान पर वही पतला सालन और रोटी खाई थी, आज 95 साल की उम्र हो गई है, बादशाहों का भी खाना खाया, अमीरों की भी दावत, वजीरों की भी दावत, हुक्मरानों की भी दावत कबूल की है, लेकिन वो लज्जत जो उस मर्द कलंदर के दाल और रोटी में था वो लज्जत मैंने कहीं पाई नहीं थी। ये लज्जत किस चीज की लज्जत है? ये लज्जत दीनदारी की लज्जत है, तकवा की लज्जत है, खौफे खुदा की लज्जत है, रिज़्क़े हलाल की लज्जत है, नूरे नबूवत से मुनव्वर होने की लज्जत है। दोस्तों ये लज्जत कहीं और मिलने वाली नहीं है, ये लज्जत आलिमों और मौलवियों और दीनदारों ही में मिलेगी। अल्लाह तबारक तआला हम सबको आलिमों और दीनदारों की कदर करने की तौफीक दे। यही वो लोग हैं आज इनकी वजह से दीन जिंदा है, इस्लाम जिंदा है। याद रखो हमारे इस मुल्क में लोगों ने कोशिश कर ली थी, अंग्रेज जब हाकिम हो गया था पूरे मुल्क पर उसकी हुकूमत हो गई थी, अपनी हुकूमत के नशे में अंग्रेज ने ऐलान कर दिया था अब हम हिंदुस्तान में इस्लाम को नहीं रहने देंगे, इस्लाम को नहीं रहने देंगे। वो समझ रहे थे इस्लाम हमारा मुर्ताद है, इस्लाम हमारे ताबे है। हालांकि इस्लाम उस अल्लाह का दीन है जिस अल्लाह के हाथ में तुम्हारी गर्दन है। चुनांचे अंग्रेजों ने ऐलान कर दिया, लॉर्ड मी काले जो अंग्रेजों का वजीर तालीम था उसने इनकार कर दिया, हम अपनी हुकूमत के तौर पर ऐसे हिंदुस्तानी बनाएंगे जो सूरत और शक्ल के एतबार से हिंदुस्तानी होंगे और जहन और दिमाग के एतबार से अंग्रेज होंगे, हम पूरे हिंदुस्तानियों के जहन और दिमाग को अंग्रेज बना देंगे। दोस्तों इन्होंने हुकूमत के नशे में ऐलान किया था, अपने तख्तो ताज के घमंड में ऐलान किया था, उधर देवबंद के अल्लाह के कुछ कमजोर बंदों में, ज़ईफ बंदों में, काटा घोड़िए पर बंद के बैठे वाले फकीर बंदों में अल्लाह के भरोसे पर ऐलान किया कि हम देवबंद का मदरसा कायम करके इंशाअल्लाह ऐसे हिंदुस्तानी बनाएंगे जो सूरत और शक्ल के एतबार से हिंदुस्तानी होंगे और जहन और दिमाग के एतबार से मक्की और मदनी होंगे। मुसलमानों बताओ हम मक्की और मदनी हैं कि नहीं है? कि नहीं हम हैं हिंदुस्तान में, अपने मुल्क से भी मोहब्बत करते हैं और हमसे ज्यादा इस मुल्क की किसी ने खिदमत भी नहीं की और हम आज भी कर रहे हैं और कल भी करते रहेंगे। लेकिन दोस्तों इस मुल्क की भी मोहब्बत करते हैं, लेकिन हमारी कलबी मोहब्बत, रूहानी मोहब्बत मक्का और मदीना से है कि नहीं? बताओ, हर मुसलमान बेकरार रहता है, दिखा दे ये आगाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहाँ पर रात दिन मौला तेरी रहमत परस्ती है। बताओ दोस्तों अंग्रेज काम हुआ कामयाब हुआ या उलमा देवबंद कामयाब हुआ? और कल भी कामयाब थे, आज भी है, इंशाल्लाह कयामत तक कामयाब रहेंगे। और ये देवबंद क्या खुल गया? उसकी बरकत से इतने मदरसे, इतने मदरसे, इतने मदरसे खुलते चले जा रहे हैं, खुलते चले जा रहे हैं।
और दोस्तों जो मदरसा खुलता जा रहा है वो खुलता जा रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है, मदरसे ही रुक नहीं रहे हैं और बाकी ताकतें एड़ी और चोटी से दौड़ लगा रही हैं कि मदरसों को बंद कर दो बंद कर दो। बात तथा दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए खारजा इकट्ठा होते हैं और बहुत बड़ी मीटिंग होती है, बंद कर दो इन मदरसों को, बंद कर दो, फला है फला है। दोस्तों रात भर की मीटिंग के नतीजे में सुबह कोई मदरसा बंद नहीं होता, 20-25-40-50-80-90-100 मदरसे और खुल जाते। अरे खुलते हैं कि नहीं खुलते? और दोस्तों ये उलमा कारी अमीन साहब मदरसे की बुनियाद रखते रखते थक जाते हैं, इतने इतने सारे मदरसे, और इंशाल्लाह ये मदरसे क़यामत तक चलते रहेंगे इंशाल्लाह। कोई ताकत इनको बंद करने, बहुत से लोगों को देखा अंग्रेजों ने बंद करना चाहा था मदरसों को, बताओ मदरसे बंद हुए अंग्रेज बंद हो गए? नामो निशान देख रहा हूँ कभी जी एकदम से कई नामो निशान बाकी नहीं है, इंशाल्लाह ये मदरसे चलते रहेंगे। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात में जिसका तस्करा मैंने किया था, जब हुजूर ने आखिरी तकरीर की थी अरफात में, उसके बाद हुजूर ने दुआ मांगी थी। दोस्तों अरफात की दुआ बहुत कबूल होती है, हमारी और आपकी कबूल होती है तो हुजूर की क्यों नहीं हुई है? चुनांचे हुजूर ने अरफात के मैदान में दुआ की थी, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत कयामत तक बाकी हो, ये दुआ फरमाई थी, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत कयामत तक, कोई जालिम और जाबिर कोई खूंखार मेरी उम्मत को खत्म ना कर सके, ये दुआ फरमाई थी। दोस्तों ये दुआ हुजूर की कबूल हो गई और अल्लाह ताला ने अरफात ही में, अभी हुजूर अरफात के हुजूर से निकले भी नहीं थे तब तक जिब्रील को भेज कर कह दिया और एक बशारा सुना दी, मेरे महबूब आपकी दुआ कबूल है, मेरे महबूब आपकी दुआ कबूल है। दोस्तों इस मकबूल दुआ के बल बलबूते मैं कहता हूँ इस मुल्क में इस दुनिया में कोई रहे या ना रहे हम तो क़यामत तक रहेंगे, हमारे सर पर दुआ है जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आपने नहीं देखा चंद निहत्थे लोगों ने दुनिया की वो बड़ी ताकत जिसके बारे में था कि इसकी इंटेलिजेंस बहुत मजबूत है, इसकी मुहसात बहुत मजबूत है और इसके पास ये है वो है सारी दुनिया में रखा हुआ था, वो छोटा सा मुल्क बड़े बड़े मुल्क उससे हथियार खरीदते थे, उससे सीखते थे, उससे तरबियत लेते थे, लेकिन चंद कमजोर निहत्थे लोगों ने सुरंगों में रहने वालों ने उसकी कुव्वत का हवा उतार कर दिया, उसकी उसके गुरूर को घमंड में मिलाकर, घमंड को तो मिट्टी में मिलाकर दिया आपके गुरु को और उसकी इज्जत भी खत्म हो गई। दोस्तों अपनी इज्जत बचाना दुश्वार हो रहा है, अपनी इज्जत बचाना दुश्वार हो रहा है और जो है वो सोच नहीं, कोई बहाना मिल जाए जंग बंद हो जाए, कोई बहाना मिले जंग बंद हो जाए, जंग बंद कर करते हुए भी शर्म आ रही है और जंग जारी रखते हुए भी मौत आ रही है, ये अजीब बात है। हुजूर की दुआओं करके आप सोचिए ना, जहाँ खाना नहीं पहुंच रहा वो लोग आज भी हमला कर रहे हैं, जो है जहाजों पर और टैंकों पर हमला कर रहे हैं, ये दुआ का नतीजा है जनाब रसूल पाक। दोस्तों हुजूर की उम्मत कभी खत्म होने वाली इंशाल्लाह नहीं, क़यामत तक बाकी रहेगी। दोस्तों याद रखो और उम्मत की ये शान ये अरबी मदरसे हैं, उम्मत की शान ये अरबी मदरसे हैं। मैंने एक आयत पढ़ी थी कि एक ही हिस्सा पढ़ा, अल्लाह ताला ने हुजूर से फरमाया था इन्ना अलैना जमा हूँ, मेरे जिम्मे है कुरान आपके सीने में जमा करना, वो कुरान है वो कुरान को पढ़ा देना है, फैदा करना हो तभी कुरान है, जब हम कुरान पढ़ाएं तो जैसा हम पढ़ाएं जिब्रील के जरिए वैसी ही आप पढ़िए, सुन रहे इन्ना अलैना बयान है, फिर हमारे जिम्मे है कुरान की तफसीर। तो आप बताइए अल्लाह ने तीन चीज जिम्मेदारी ली थी हुजूर के लिए, कुरान याद करा देना, कुरान की किराए करा देना और कुरान की तफसीर बता देना। बताओ ये तीनों जिम्मेदारी जो अल्लाह ताला ने हुजूर के लिए ली थी, ये तीनों जिम्मेदारी अल्लाह के फजल व करम से अल्लाह की इनायत से ये मदरसे अदा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? ये कुरान पढ़ाते भी हैं, छोटा सा मदरसा अभी जल्द ही कायम हुआ और 3 साल में 5 बच्चे कुरान के हाफिज हो गए। मैं कहता हूँ कोई एक मदरसा अगर उसको राजस्थान की पूरी दौलत दे दी जाए, पूरे राजस्थान पूरे मुल्क की पूरी दुनिया की दौलत दे दी जाए और वो एक हाफिज बना कर दे दे तो दोस्तों ये सौदा बहुत सस्ता है, दुनिया की सारी दौलतें मिलकर एक हाफिज का मुकाबला नहीं कर सकते। हमने इन मदरसों को क्या दिया, चंदा दिया, गल्ला दिया, रुपया दिया, पैसा दिया और इन मदरसों ने हमें हाफिज बना कर दे दिया, कारी बना कर दे दिया, दीनदार बना कर दे दिया। दोस्तों ये मदरसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानशीन है, हुजूर की याद है, हुजूर की दुआओं का समरा है। हुजूर ने जो फरमाया था कि दीन के
उसका मतलब यही है कि ये मदरसे इंशाअल्लाह कयामत तक आती रहेंगे। इसलिए कि दीन की सारी रौनक मालदारों से नहीं है। मालदार तो अपना सूद कमाता है दिन भर, और बहुत ज्यादा होता है तो 5,000 दे दिया, मकतबुल मारूफ में भी 10,000 दे दिया, वो देके किनारे हो गया। लेकिन यहाँ पापड़ बेलना, लड़कों को इकट्ठा करना, दूर दूर से बच्चों को लाना, उनको पालना पोसना, छोटे छोटे बच्चे पेशाब भी कर देते हैं, इस्तिंजा भी कर देते हैं, उनको भी साफ करना, और जो है बीमार हो जाए उनकी दवा इलाज करना, और 3 साल में 2 साल में 2.5 साल में उनको हाफिज बना कर दे देना। और दोस्तों, और मुफ्त में आप दुनिया की कोई तालीम, डोनेशन देना पड़ेगा। और मदरसे वाले डोनेशन देते नहीं बल्कि देते हैं वो जो है बच्चों को खाना कपड़ा सब। और जब हाफिज हो जाता है तो पगड़ी ये नहीं कहते कि अब्बा साहब आप ला के बांधो, मदरसे ही वाले पगड़ी नहीं बांधते, बांधते सारा खर्च करते हैं। अल्लाह ताला इन मदरसों को इसी तरह सर तक शादाब रखे। मुझे इस बारौनक जलसे से और इस पुरनूर महफिल को देखकर बड़ी मुसर्रत हुई। माशाल्लाह रात का इतना हिस्सा गुजर चुका है और आप लोग यहाँ माशाल्लाह बैठे हुए हैं, और जो लोग कल से आए हैं उन्होंने सुना होगा वाजकर इतनी अच्छी अच्छी तकरीरें बच्चों की। जब से मैं आया हूँ मेरे कान में इनकी तकरीरों के नगमे घूल रहे हैं और जो है मैं इनकी तकरीरों से महसूस हूँ। बेहतरीन फारसी में, अरबी, उर्दू में, और इसी तरह अंग्रेजी में लिखी, और अरबी में, उर्दू में, और नाते रहते रहते हैं। मैं सच कहता हूँ, छोटे छोटे बच्चे माइक पर पढ़ना आसान नहीं है। मैं कहता हूँ उनके बाप साहब नाराज ना हो, अगर मदरसे में दाखिल नहीं हुए हैं तो अगर माइक पर खड़ा कर दिया जाएगा अब्बा कहाँ जाएगा, और बेटा डंके की चोट में तकलीफ कर रहा है, झिझक बोल रहा है, ये रूह किसने पैदा कर दी, ये तमानाई किसने पैदा कर दी, ये ताकत इन बच्चों के अंदर किसने पैदा कर दी, ये आदमी मदरसों ने पैदा कर दी है। अल्लाह तबारक तआला इन मदरसों के खिदमात और कारनामों को कबूल करता है। और दोस्तों याद रखो, जब तक कुरान नहीं पढ़ोगे हुजूर की मोहब्बत नहीं आएगी तुम्हारे अंदर। कुरान से अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत, अल्लाह का कलाम है और हुजूर के सीने में उतरा है। दोस्तों जब तक इन कुरान की तलावत नहीं होगी तब तक इन दोनों की मोहब्बत नहीं पैदा होगी। हमारे बहुत से भाई मोहब्बत मोहब्बत का दावा करते हैं, हम बहुत मोहब्बत करते हैं और जब कुरान पढ़ाया जाए तो कोई लफ्ज सही नहीं पढ़ते। हमारे यहाँ मकनपुर की दरगाह है, मकनपुर कानपुर में दरगाह है, उसके बेटे ने जो मुजाविर है सज्जादा नसीम, उसने अपने बेटे को यह देवबंदी मदरसे में भेजा। लोगों ने कहा देवबंदियों को काफिर कहते हैं, उनके मदरसे में भेजा। कुरान सही ही पढ़ते हैं। दोस्तों जब तक कुरान सही नहीं पढ़ोगे तब तक तुम्हारे सीने के अंदर हुजूर का इश्क और मोहब्बत पैदा ही नहीं होगा। बहुत से कुरान पढ़ने वाले ऐसे हैं जिन पर अल्लाह लानत करते हैं, वही लोग हैं जो सही नहीं पढ़ते, गलत सलत पढ़ते हैं, शीन की जगह पर सीन पढ़ देते हैं, साथ की जगह पर उदाहर पढ़ देते हैं, ता पढ़ देते हैं। जो गलत सलत पढ़ते हैं दोस्तों उनको इश्क रसूल नसीब नहीं हो सकता। इसी तरह से कुरान की तिलावत जरूरी है, जो अच्छा कारी नहीं होगा, कुरान अच्छी तरह नहीं पढ़ेगा, उसके सीने में रसूल की मोहब्बत नहीं आ सकती। इसी तरह से कुरान की तफसीर जानना जरूरी है। सब कुछ जानते हो लेकिन कुरान की तफसीर ही नहीं जानते तो तुम्हारे अंदर कुरान भेजने वाले और जिस पर कुरान उतरा उसकी मोहब्बत किस तरह से पैदा होगी। तो अगर असली मोहब्बत चाहते हो तो अपने बच्चों को इन अरबी मदरसों में भेजो, देवबंद में भेजो, और जो दीन के मदारिस हैं जो रात दिन अल्हम्दुलिल्लाह रात दिन दीन की खिदमत करते हैं। दोस्तों मैं आपसे अर्ज करूं, दारुल उलूम देवबंद, अल्लाह ताला आपको दारुल उलूम देवबंद में पहुंचाए, और जाकर देखें एक बहुत बड़ी इमारत है दारुल हदीस के नाम से। 1600, 1700, 1500 बच्चे सुबह से शाम तक हदीस पढ़ते हैं। दोस्तों एक मदरिस आता है बुखारी पढ़ाता है, एक तिर्मिदी पढ़ाता है, एक नसई पढ़ाता है, एक अबू दाऊद पढ़ाता है। देवबंद में छुट्टी हो जाती है 11 बजे, लेकिन हदीस पढ़ने वालों की छुट्टी होती है 12 बजे, और फिर उसके बाद जोहर बाद, फिर और असर बाद भी, मगरिब बाद भी, ऐशा बाद भी, 11 बजे 12 बजे रात तक हदीस ही हदीस पढ़ाई जाती है। और जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी आता है पूरी दारुल हदीस जरूर के नगमों से गूंज जाती है। दारुल देवबंद के दरवाजे दीवार में हुजूर के दरूर के नगमे समाये हुए हैं। दोस्तों और मैं कहता हूँ तुम मोहब्बत का दावा करते हो, जिंदगी भर जितना दरूद शरीफ पढ़ते हो दारुल देवबंद में एक दिन में उतना दरूद पढ़ दिया।
ये बावजूद तुम ही आशिक रसूल हो या आशिक रसूल ना हो, लेकिन आज मैंने एक जगह तकरीर की, दूसरे लोग भी थी, मैंने उनसे कहा कि मैं आप लोगों की कोई भी मुखालफत नहीं करता, आपकी भी कदर करता, सिर्फ मैं ये कहता हूँ कि आप लोग जरा देवबंद के बारे में गौर तो करें। आज قال اللہ قال رسول کی سجاؤں سے جو کفرستان میں ایمان کی بہار آئی ہوئی ہے، یہ منبر و محراب، یہ نور سجدوں سے نور سے منور پیشانیاں، یہ امامت، یہ تراویح، یہ قرآن کی تفسیر، قرآن کی تدریس، یہ بات و نصیحت، دوستو یہ سب اس کا پید ہے، علماء دیوبند کا پید ہے، یہ پورے ملک میں اسلام زندہ ہے، حضور کی شریعت زندہ ہے، حضور کا دین زندہ۔ آج سے 1400 سال پہلے مکہ اور مدینہ کی گلیوں میں جیسا قرآن پڑھا جاتا تھا، آج بھی اسی طرح سے پڑھا جا رہا ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے جو جس طرح کی درخت ہوتی تھی، شیر جس طرح سے، سانپ جس طرح سے، باپ جس طرح سے، صفات جو لازمہ، صفات عارضہ، حروف کا تلفظ جس طرح سے صحابہ کرام کے زمانے میں جبریل نے حضور کو سکھایا تھا، حضور نے صحابہ کو سکھایا تھا، آج مدرسے کو حضروں میں اسی طرح سے سکھایا جاتا ہے۔ یہ قاری صاحب نے اسی طرح سے بتاتے ہیں، اسی طرح سے قرآن کی تفسیر، جلالین، بیضاوی، اس آیت کا کیا مطلب ہے، اس آیت کی کیا ترکیب ہے، اس آیت سے کیا نقطے نکلتے ہیں۔ آپ دیوبند چلے جائیے، کہتے ہیں دارالعلوم دیوبند کے ایک گیٹ سے داخل ہو کر دوسرے گیٹ سے نکل جائے گا تو جاہل نہیں رہے گا، ایک گیٹ سے داخل ہو کر دوسرے گیٹ سے نکل جائے گا تو جاہل نہیں رہ جائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو ان عربی مدرسوں کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وقت بہت زیادہ ہو گیا، یہ الگ بات ہے کہ آپ لوگ بڑے غور و شوق سے سن رہے ہیں، لیکن ساری باتیں آج ہی سن لیں گے تو دوبارہ مجھے پھر تک بلائیں گے، اس لیے میں انہیں باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور یہ حافظ لوگ ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں۔ مولانا نصیر صاحب کو اللہ تبارک تعالیٰ ان کی تسکینی فرمائے، غیب سے ان کی مدد فرمائے، ان کے ہاتھوں کو مضبوط فرمائے، اور ان کے اس چمن کو اللہ تعالیٰ قیامت تک اسی طرح سے سرسبز و شاداب رکھے، اور سرسبز و شاداب رکھے۔ اللہ تعالیٰ دعا فرمائیں گے آپ لوگ اس مدرسے کی اور سارے مدرسوں کی قدر کریں گے، اور ہمارے بزرگ صدر جلسہ قاری صاحب، قاری امین صاحب، یہ پیرانہ ساری کے باوجود وہاں سے پوکھرن سے چل کر تشریف لائے ہیں، اور اللہ نے اتنی ہمت دی، اتنی جرات دی ہے کہ جو ہے راجستھان میں روز ہی دورہ کرتے رہتے ہیں، اور 2 بجے بھی رات میں اگر فارغ ہو تو وہ آرام نہیں کرتے، پھر واپس چلے جاتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی اس ہمت کو، قوت کو قبول فرمائے۔ ہماری قوم کو اسی طرح کے علماء کی ضرورت ہے جو نوجوانوں کے اندر سرگرمی پیدا کرتے ہیں۔ نوجوان تو قاہل ہوتے ہیں اور جو ہے پڑھا کر ایک دن چھوٹ سے آرام کر کے سوتے ہیں، اور قاری صاحب مدرسے کی ذمہ داری دیکھ کر ادا کر کے پھر جو ہے پورے راجستھان کا دورہ کرتے ہیں، اور مشقت سے برداشت کر کے مشقت میں دور دور جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے عالموں کو ان کی زندگی کو اپنے سامنے رکھنے کی توفیق دے۔ اور مجھے یہ بھی معلوم ہوا کہ نوجوان علماء جو کام پہ ہیں، قاری صاحب کی سرپرستی بھی کرتے ہیں، حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں۔ میں یہی کہوں گا کہ ہمارے راجستھان کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اگر آپ ناراض نہ ہو تو یہ کہہ دوں کہ ہمارے راجستھان کے علماء کے باپ ہے قاری صاحب۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی عمر میں صحت میں برکت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.